आज हम लोग जा रहे हैं रेंगखोल, जो कि गाइस पहाड़ों के बीच में बसा हुआ एक गांव है। दोस्तों अभी हम लोग को इस पहाड़ को ना पार करके जाना पड़ेगा। हाँ गाइस, मेन पॉइंट जहां से आप लोग उधर का व्यू जो है वो देख सकते हो। And so passionate, every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented it, being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I can roast, I can gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you are behind a fake exterior. Interior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Dreams and some honestness. I'm not here to save a day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is typical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. तो अभी हम लोगों को गाइस इस रोड से नीचे जाना पड़ेगा उस गांव की तरफ। तो चलिए लेकर चलते हैं आप लोगों को गांव में। दिस इज प्लेस गाइस रेंगखोल, जस्ट मूवमेंट। ये है गाइस रेंगखोल गांव, ये देख सकते हो। इस साइड पे पहाड़ है गाइस, और इस साइड पे भी पहाड़ है, देख सकते हो आप लोग। कहाँ गया यार, यहाँ क्या है? यहाँ झरना कौन साइड में है? पुल रास्ता इस साइड से जाएगा। अच्छा, रेंगखोल क्या तुमन? का नाम है यार तोर? समीर। तुमन के? अच्छा, हाय कर देवा। तुमन कैसे स्कूल नहीं जावा? अच्छा, आज छुट्टी मनाया था। ये रोड है यही ना? अच्छा, हाँ हाँ। तो गाइस अभी बच्चे लोगों ने बताया हम लोगों को वाटरफॉल जाने का रास्ता। रास्ता काफी कच्चा होने वाला है यहाँ से। हाँ, इस साइड से देख सकते हो, ये देखो हम लोगों को इस साइड से बताया गया है। ये रहा गांव गाइस, गांव का रास्ता काफी कच्चा है, और ये देख सकते हो यहाँ पर टावर की सुविधा है। पहले गाइस इस गांव में ना कुछ भी नहीं हुआ करता था, बिजली वगैरह।
और ये देख सकते हो अभी डेवलपमेंट हुआ है, यहाँ पर बिजली वगैरह है। और चलिए चलते हैं, यहाँ से आगे बढ़ते हैं और आप लोगों को देखने को मिलेगा वाटरफॉल। तो गाइस यहाँ से और हम लोगों को पूछना पड़ेगा, ये रहा गांव। गांव काफ़ी यूनिक है, बाम्बू वगैरह से घर को देख सकते हो इधर घेरे हुए हैं। और साइड पे देख सकते हो बाथरूम वगैरह का सुविधा है, इधर देख सकते हो छोटे छोटे बकरी वगैरह है। गाइस यार अभी हम लोग पहुँच चुके हैं रेंगखोल गाँव। बाबा यहाँ झरना है बोला दृश्य, कौन साइड से जाए, ये वाला रास्ता? अच्छा तो गाइस यार चलिए चलते हैं, अंकल ने बताया अभी कि झरना जो है ना इस साइड से जाने वाला है और ये यहाँ पर कुछ बना हुआ है। और ये देख सकते हो गांव काफ़ी प्यारा सा गांव है। और यहाँ पर ये देखो गाइस यहाँ के लोग को देख सकते हो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और इस साइड से जाएंगे करके बोला है झरना। तो गाइस यार फिर से हम लोग बीच में फंस चुके हैं, ये देख सकते हो यहाँ पर बहुत ही सुंदर सुंदर घर है, देख सकते हो आप लोग बहुत ही खूबसूरत है। और ये रास्ता जाएगा कि ये रास्ता, यहाँ पर रास्ता ख़त्म हो गया है और इस रास्ते से अभी हम लोग आए हैं। दोस्ती झरना कौन साइड में जी जाना था, झरना ये रास्ता जाते ना? अच्छा कत्ता पढ़ते हैं तुमन? हाँ हेलो कर दवा, ऐसा कर दवा तो। तो गाइस यार काफ़ी क्यूट क्यूट बच्चे हैं इधर, तो चलिए उन लोगों ने रास्ता बताया ये वाला क्योंकि बच्चे मन के सच्चे होते हैं। और इस रास्ते से अभी हम लोग जाने वाले हैं, इधर देख सकते हो। और ये देखो गाइस यही रास्ता है और यहाँ से इधर कैक्टस वगैरह का पेड़ पौधा है। और इधर से अभी हम लोग जा रहे हैं झरने की तरफ, तो चलिए चलते हैं। झरना जहिंद दीदी यहाँ झरना? अच्छा तो चलिए गाइस हम लोग सही रास्ते पर हैं और यहाँ से बाइक चल दी का मैं स्कूटी। तो चलिए दोस्तों यहाँ से अभी हम लोग कच्ची रोड से होते हुए जा रहे हैं, देख सकते हो। और काफ़ी कच्चा है इधर, कैक्टस वगैरह का पेड़ पौधा बहुत ज़्यादा है और मुर्गी वगैरह भी यहाँ पर पाले हुए हैं लोग। और ये देखो काफ़ी यूनिक है गांव। दोस्तों अभी हम लोग गांव के ना लास्ट छोर पे पहुंच चुके हैं, ये रहा पूरा गांव। और यहीं से अभी हम लोगों को पैदल पैदल जाना पड़ेगा और गाड़ी को जो है ना इस साइड पे लगा देते हैं हम लोग। और इधर खुदाई हुआ है कुछ का, ये देख सकते हो एरिया को बहुत ही बड़ा खोदा गया है, शायद से पानी वानी यहाँ पर जमाव करने के लिए दिक्कत होता होगा पानी का। तो यहाँ पर अभी हम लोग देख सकते हो स्कूटी को यहाँ पर अभी छोड़ेंगे, पूरा सुनसान इलाका है ये देख सकते हो, यहाँ पर कोई भी नहीं है। और यहीं पर हम लोग स्कूटी को पार्क करते हैं और इस रास्ते से हम लोगों को जाना पड़ेगा, चलिए चलते हैं। तो गाइस यार काफ़ी अंदर आ चुके हैं हम लोग जंगल के और हमें ना एक भी झरना दिखाई नहीं दिया है। और ये देख सकते हो ये नदी जो है ना वो झरने से ही आता होगा, लेकिन अभी इसमें एक भी पानी नहीं है गाइस, सूखा हुआ है। और एक बात और गाइस, ये देखो ये नदी है हो गया। और आप लोग इसके जैसे सीधे जाओगे ना तो जैसा देख सकते हो वहाँ पर पूरा जो है रास्ता ही बंद है। और वहाँ से एक रास्ता ऐसे फूटा है और एक रास्ता ऐसे करके गया है हो गया। और आप लोग सामने जाओगे ना तो इसी तरह का ना जो नदी में है वो दो तीन प्रकार का फूटा हुआ है। मतलब गाइस आप लोग ना रास्ता को घूम जाओगे यहाँ पर आओगे तो। और फिलहाल तो अभी हम लोग को कोई भी झरना नहीं दिखा गया, हमें ना झरने के नाम पे यहाँ पर ठगा गया है गाइस। और इधर देख सकते हो चारों तरफ घनघोर जंगल है ये देख सकते हो आप लोग। और चलिए आप लोग को दिखाते हैं और आगे जाकर, तो चलिए आगे जाकर झरना जो है ना ढूंढने की कोशिश करते हैं। मेरे साथ में आया हुआ है ये लड़का देख सकते हो, हम लोग बहुत ही दूर चल चुके हैं और इस रास्ते से अभी हम लोग जा रहे हैं। इधर घास वगैरह उगा है ये देख सकते हो, रास्ता ही है ये सब पूरा रास्ता है।
और इसी रास्ते से अभी हम लोग जा रहे हैं। इस साइड पे खेत वगैरह है, खेती वेती किया गया है। और ये गांव जो है ना, गाइस यार काफी देर हम दोनों ने झरना को ढूंढने की कोशिश की गाइस, लेकिन हमें झरना मिला नहीं। और इसका हालात देख सकते हो, अभी चल चल कर सांस फूल गया है। आई होप गाइस ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को जो है सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।